चलो यार जल्दी से मछली पकड़ लेती हूँ। अबे रीना की बच्ची, तुमने मेरा पैन फाड़ दिया, अब तो तू गई। अरे बाप रे बाप, भागो। अबे आज मैं भी देखती हूँ तू भाग कर जाती है कहाँ। अरे दीदी मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो। रुको। अरे दीदी मैं आपको कुछ अच्छा बनाकर खिला सकती हूँ। फिर तो ठीक है, तू आधे घंटे के अंदर कुछ अच्छा बनाकर ला, नहीं तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। अरे यार दीदी तो मुझसे बहुत गुस्सा हो गई है, आप जल्दी से उन्हें कुछ अच्छा बनाकर खिलाती हूँ, नहीं तो पक्का मुझे नहीं छोड़ेंगी। तो चलो यार अब मैं इस शंख वाले कीड़े को अच्छे से धो लेती हूँ, जिसके बाद चूल्हा जलाकर अच्छे से तड़का लगा लेती हूँ, लेकिन उसके लिए मिर्चियाँ काटनी पड़ेंगी। ये लो। इसके आगे का पार्ट देखने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो।